आज का हमारा क्वेश्चन है फ्रेंड्स, पाक जलडमरू मध्य किन दो देशों को विभाजित करता है। तो फ्रेंड्स इसका सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर 3, भारत और श्रीलंका को। तो इससे संबंधित और अधिक जानकारी देख लेते हैं फ्रेंड्स। पाक जलडमरू मध्य भारत में तमिलनाडु और श्रीलंका के उत्तरी प्रांत में मन्नार जिले में के मध्य स्थित है। यह जलडमरू मध्य बंगाल की खाड़ी को उत्तर पूर्व में पाक खाड़ी और दक्षिण पश्चिम में मन्नार की खाड़ी से जोड़ता है। भारत में ब्रिटिश शासन के दौरान मद्रास प्रेसिडेंसी 1755 से 1763 के गवर्नर रॉबर्ट पाक के नाम पर जलडमरू मध्य का नामकरण किया गया था। फ्रेंड्स आपको एक कम समय में अधिक जानकारी फ्रेंड्स बहुत ही अच्छी लगेंगी फ्रेंड्स। तो फ्रेंड्स इसी तरीके का स्टडी मटेरियल और भी प्राप्त करने के लिए फ्रेंड्स आप हमारे चैनल को जरूर से जरूर सब्सक्राइब करें फ्रेंड्स और सपोर्ट करें। साथ ही साथ में फ्रेंड्स ये वीडियो एक एजुकेशनल ग्रुप में अवश्य शेयर करें।